अगर आप यूट्यूब एंड रील्स बनाते हो एंड रैंडम कॉपीराइटेड साउंड इफेक्ट यूज करते हो तो फिर रुक जाओ। आज मैं आपको एक ऐसी वेबसाइट दिखाने वाला हूँ जहाँ से आप फ्री में सिनेमैटिक साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं, वो भी बिना कॉपीराइट स्ट्राइक के। सबसे पहले आप गूगल ओपन कर लीजिए और यहाँ पे सर्च कीजिए pixabay.com। उसके बाद सर्च बार के ड्रॉप डाउन में आपको साउंड इफेक्ट सिलेक्ट कर लेना है और उसके बाद आपको जो भी साउंड इफेक्ट चाहिए, बूम, ट्रांजिशन या फिर एक्शन, कुछ भी प्ले करके प्रीव्यू सुनो और अगर आपको जो पसंद है वो आप सिंपली डाउनलोड कर सकते हैं। ये 100% फ्री वेबसाइट है एंड बिना कॉपीराइट स्ट्राइक के। फॉलो एंड सब्सक्राइब कर लो ऐसी और वीडियोस के लिए।